ये मेमना 2 करोड़ साल से भूखी है। ये बिलौटा का 2 महीने का काम 2 मिनट में कर देती है। सवाल चीज है बे, साला सिस्टम मिल जाता है। साला छोटकू इतना भूखा है कि वह रास्ते में आने वाले पेड़ पौधों को भी नहीं छोड़ता। माँ बहन पे आ जाऊंगा मैं इनकी। मजा आया। सारा माल खाकर छोटकू ने अपनी माँ को और खाना देने के लिए बुलाया। देख तू तभी उसकी माँ आई और साले को अच्छी तरह खरी खोटी सुनाई। भैया मैं तो खुद बर्बाद हो गया साला। साला छोटकू खरी खोटी सुनकर गुस्से से लाल हो गया और साले ने गुस्से में दीवार पर सर मारा। थैंक्स। दीवार टूटते ही छोटकू को घास दिख गया और छोटकू दोबारा स्टार्ट हो